रात में आपकी सांस फूलती है, ये सिर्फ सर्दी नहीं, ये कुछ और भी हो सकता है। अगर आपको सांस लेने में दिक्कत होती है या फिर रात में सोने के टाइम या आप रात में उठ जाते हो, खिड़की खोल के आपको हवा चाहिए, तो ये एस्थमा का या हार्ट फेलियर का या स्लीप एपनिया का साइन हो सकता है। रात में लक्षण बढ़ने का कारण होता है शरीर की प्राकृतिक लय, नेचुरल रिदम और लेटने की मुद्रा, लाइंग पोस्चर। समय पर निदान और जीवन शैली में बदलाव, जैसे देर रात खाना खाने से बचना, वजन नियंत्रित रखना और नाक की स्वच्छता बनाए रखना से इस समस्या को आसानी से नियंत्रित किया जा सकता है। So friends, don't ignore your night symptoms. It's a SOS call for your lungs. Thank you.